नमस्कार। जी हाँ, हम बात करने वाले हैं राजस्थान मौसम के बारे में। यानी आज राजस्थान का मौसम 24 जुलाई को कैसा रहने वाला है, तो जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ। जोधपुर, भीलवाड़ा, उदयपुर, कोटा, अजमेर के संभागों में बादलों का जमावड़ा इस वक्त आप सैटेलाइट तस्वीरें के माध्यम से देख सकते हो किस प्रकार बादलों का फुटाव यहाँ पर हो रहा है। और आज कई इलाकों में शाम तक जबरदस्त बारिश देखने को मिल सकती है, लेकिन कुछ एक इलाकों में जबरदस्त नहीं, हल्की या बौछारें गिरने की संभावना है। आपको बता दें, जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ, एक बीकानेर के आसपास हवाओं का परिसर तंत्र बनने के कारण बादलों का ज़्यादा दबाव यहाँ पर बना हुआ है। एक नागौर व जोधपुर के आसपास कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। यहाँ पर भी हवा में दो प्रकार से हवा चल रही होगी। इस वक्त आप देख रहे हो लाइव सैटेलाइट तस्वीरें हैं। मौसम विज्ञान केंद्र की माने तो आने वाले समय में पाली, राजसमंद, उदयपुर इन जिलों में अच्छी खासी बरसात आज हमें शाम तक देखने को मिल सकती है। लेकिन हाल फिलहाल मौसम की बात करें तो जोधपुर, पाली, भीलवाड़ा इन क्षेत्रों में भी बारिश जारी है। मौसम विभाग के मुताबिक यहाँ पर नागौर की बात करें तो नागौर में भी ये दक्षिणी व पश्चिमी हिस्सों में बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। यहाँ पर भी अच्छी खासी बरसात हमें देखने को मिल सकती है। अगर बादलों का चाल उत्तर व पूर्वी दिशा में होता है तो आज राजस्थान के कई इलाकों में बारिश की संभावना बनी हुई है। मौसम विभाग के मुताबिक नागौर के मकराना, मेरता इन जिलों में भी अच्छी खासी बरसात हमें देखने को मिल सकती है। कुछ एक नागौर के क्षेत्रों में भी यहाँ पर बादलों का काफ़ी जमावड़ा देखने को मिला है। हमें इस वक्त आप देख सकते हो लाइव है, जो कि जोधपुर व पाली, सोजत, बिलड़ा यहाँ पर भी अच्छी खासी जोरदार मूसलाधार बारिश हमें देखने को मिल सकती है। इस समय पाली व सोजत, बिलड़ा की बात करें तो यहाँ पर भी मौसम विभाग के मुताबिक पश्चिम व उत्तर दिशा यहाँ पर जो कि मौसम विभाग के मुताबिक हवा चल रही है। और यहाँ पर भी राजसमंद में अच्छी खासी, उदयपुर में भी अच्छी खासी बरसात हमें देखने को मिल सकती है। डूंगरपुर यहाँ पर भी अच्छी खासी बरसात हमें देखने को मिल सकती है। यानी आज राजस्थान के कई इलाकों में झमाझम बारिश का दौर फिर से शुरू होने वाला। मौसम विभाग की माने तो आने वाले समय में भी राजस्थान के जो 26 से लगाकर 29 जुलाई के बीच एक बार फिर से राजस्थान के मौसम में थोड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है और भारी बारिश का दौर पुनः यहाँ पर शुरू हो सकता है। इस वक्त आप देख सकते हो जो कि पाली, सोजत, बिलाड़ा की मौसम की बात करें तो यहाँ पर भी भारी वर्षा हमें देखने को मिल रही है। जोधपुर के आसपास इलाकों में और मेरता, इन नागौर के इन क्षेत्रों में भी बादलों का जमावड़ा है। हवा इस प्रकार के ये जो उत्तर व दक्षिणी इलाकों में भी अच्छी खासी वर्षा देखने को मिल रही है। और जोधपुर, मेरता इन क्षेत्रों में नागौर की बात करें तो दक्षिण पश्चिम हवा चल रही है। लेकिन जोधपुर से बिलाड़ा व मेरता सिटी की बात करें तो इन जिलों में यहाँ पर उत्तर में पूर्वी हवा चल रही है और सोजत में भी उत्तर में पूर्वी हवा यहाँ पर भी चल रही है। आने वाले समय में अब जल्दी राजस्थान के शाम तक आज कई इलाकों में झमाझम बारिश का दौर शुरू होने वाला है। मौसम की हर पल अपडेट के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको राजस्थान मौसम की सटीक जानकारी जरूर मिलती रहे। धन्यवाद।